रते शेई जे मुख ना मोड़न जिनी संयाता साई चढ़ चढ़ पवंदे कच्चे भिरखी जिन्ना कार ना आई रते शेई जे मुख ना मोड़न जिनी संयाता साई चढ़ चढ़ पवंदे कच्चे बिरखी जिन्ना कार ना आई तनी विहूणा पाठ पटंबर पाही सेती जाले तूड़ी वेच लुडंदड़ी सोहा नानक तै सह नाले तनी विहोना पाठ पटंबर पाही सेती जाले तूड़ी वेच लुडंदड़ी सोहा नानक तै सह नाले। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। परम सन्मान योग जुगो जुग अटल साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब सचे पातशाह महाराज जी की पावन पवित्र हजूरी अंदर ये जो विशेष गुरमत समागम आयोजित किए गए ने, दूसरे दिन दे दीवान दी आप जी ने हाजरी भरी है। भाई साहब जी होनी कीर्तन सरवण करा के गए ने। आप जी ने कीर्तन केवल सुनिया ही नहीं, संति रूप विच कीर्तन कीता है। उंज शब्द संगत बहुत गहरा शब्द है। जितने गहराई चले जांगे इहदा नवें तो नवा अर्थ मिलेगा। जे इहदे शब्दक अर्थ करिए सत संगत ते लफ्जी अर्थ ही हो जाएगा सच्ची संगत। जिथे असी शरीरक तौर ते बैठने हां, हां शर्त के शरीरक तौर ते बैठ के भावें धर्म के चिन्ह धारण किए होन, पर जे करते पुरख का विच जिक्र नहीं, वह सत संगत नहीं हो सकती। फिर बेनती है, असी शरीरक तौर पर बैठे हैं, यह भी एक सत संगत है, जिसनों आम तौर पर असी जो सत संगत की परिभाषा देने हैं, तो गुरु ग्रंथ साहब जी दियां ये तुकां तकरीबन हर विद्वान पुरख कोट करदा है, जिक्र करदा है। सत संगत कैसी जानी है, जिथे एको नाम वकानी है। एको नाम हुक्म है, नानक सतगुर दिया बुझाए जियो। सत संगत ओ जिथे एक परमात्मा जी दे नाम दी व्याख्या होवे। इको नाम ही परमात्मा का हुक्म है। मैनू याद है कई सज्जन अर्थ करते हैं हुक्म ही नाम है। याद रखो चाहे हुक्म ही नाम कहो तो सच एवे गल फिर भी नाम की आनी है। महाराज कहते एको नाम हुक्म है। एक तो यह इकट्ठ हो गया, दूसरा असी अपने आपे न रोज संगत करने। कई सज्जन सत संगी आ,
ਸਾਡੇ ਫੁਰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਨੇ। ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਸੁਣਿਓ, ਦੂਸਰਾ ਸਰੀਰ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਉਤਪੰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਸੰਸਕਾਰਾਂ 'ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਹੀ ਸੰਸਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਕਰਮ ਵੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸੰਗੀ ਨੇ ਨਾ, ਕਰਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੰਗੀ? ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਗ੍ਰੰਥ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਨਾਮ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨੇ, ਸੱਚ ਇਹਵੇਂ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਸੁਰਤ ਹੀ ਦਰਅਸਲ ਸਤ ਸੰਗੀ ਬਣਦੀ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਸ਼ਬਦ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੇ, ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਨੇ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ, ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ ਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ, ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਸੀ, ਤੇ ਜੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਗਾਇਨ ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਅਰਥ ਕੀਤੇ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਇੱਕ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੰਗਤ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਮੈਂ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ, ਇਹ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੱਜਣ 8-8, 9-9 ਘੰਟੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਸਟੋਰ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ, ਚਾਹੇ ਦਫ਼ਤਰ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਕਰਨ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ 8 ਘੰਟੇ ਨੀਯਤ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੇ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਅਗਲੇ ਨੋਟਿਸ ਦੇ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਰਸਤਾ ਚੁਣ। ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਸਵੇਰੇ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਸਿਰਫ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਇਸਨੂੰ ਲਾਏ ਚਿੱਤ ਕਰ ਚਾਕਰੀ ਵਾਲੀ ਬਿਰਤੀ ਬਣਾ ਲਈਏ, ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਵੇ ਜੇ 24 ਘੰਟੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਅਭਿਆਸ ਵੀ ਕਰੀਏ। ਤਾਂ ਮਨ 'ਚ ਸੀ ਵੀ ਕੋਈ ਲੜੀ ਵਾਰ, ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਕਥਾ ਕੀਤੀ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ, ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਚੱਲ ਵੀ ਰਹੀ ਹੈ PTC 'ਤੇ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਸੀ ਕੱਲ੍ਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ 10 ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ, ਪਿਆਰਿਓ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਤਕਰੀਬਨ 239 ਸਾਲ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਨੂੰ 10 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਦੀ ਸਮਾਂ ਬਣੇਗਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਡਿਟੇਲ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਦਾਤੇ ਸੋਝੀ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜਾਂ ਦਰ ਪੜਾਂ ਲੜੀਵਾਰ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ। ਮਨ ਸੀ ਫਿਰ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ, ਫਿਰ ਮਨ 'ਚ ਹੈ ਯਕ ਅਰਸ ਗੁਪਤਮ ਪੇਸ਼ ਤੋਂ ਦਰ ਗੋਸ਼ ਕੁਨ ਕਰਤਾਰ। ਫਿਰ ਮਨ 'ਚ ਆਇਆ ਵੀ ਹੋਮੇ ਲਈ ਪਰਮਾਤ ਪੁਰਖ ਮਨੋਪਮੰਗ ਸਤ ਆਦ ਭਾਵ ਰਤਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਬਦ ਮਹਿੰਗੇ ਆ। ਪਰ ਨਿਤਨਿਮ ਕਰਦਿਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜੋ ਖਿਆਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਨਾ ਸਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਕਸਰ ਸੰਗਤ ਜਦੋਂ ਭੋਗ ਵੇਲੇ ਇਕੱਠੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 9ਵੇਂ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਸਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਸੰਗਤ 5ਵੇਂ 7ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸਲੋਕ ਤਕਰੀਬਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਜੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਅਸੀਸ ਲਈ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਘੰਟਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਪਲੀਜ਼ ਕਾਹਲੇ ਨਾ ਪਿਆ ਜੀ, ਟੇਕ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਮੇਰੀ ਇੱਛਾ ਵੀ ਇਹ 2 ਸਲੋਕ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਿਵ ਤੋਂ ਸਲਾਹ ਰੂਪ 'ਚ ਵਿਚਾਰੀਏ। ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋ ਜਾਂ ਇਸ ਅਸਥਾਨ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਬਾਹਰ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਅਸੀਸ ਬਖਸ਼ੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਸੀਸ ਤੇ ਬਦ ਸੀਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਪਲਟਾ ਲੈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ ਜੀ ਬਦ ਸੀਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਨਦਰ ਸਿੱਧੀ ਹੈ ਤੇ ਨਦਰ ਉਪੱਠੀ ਵੀ ਹੈ, ਜੇ ਸਿੱਧੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਏ ਕੱਚੋ ਕੰਚਨ ਭਇਓ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰ ਸਰਵਣੇ ਸੁਣਿਓ, ਪਰ ਜੇ ਉਪੱਠੀ ਹੋ ਜਾਏ ਨਦਰ ਉਪੱਠੀ ਜੇ ਕਰੇ ਸੁਲਤਾਨਾ ਕਾਹੋ ਕਰਾਏ ਦਾ ਦਰ ਮੰਗਣ ਭਿੱਖ ਨਾ ਪਾਏਗਾ। ਆਪ ਅਸੀਸ ਬਖਸ਼ੋ, ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਪਿਆਰ ਅਦਬ ਸਹਿਤ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਫਿਰ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਇਹ ਜਿਸ ਬਾਣੀ ਦਾ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਪਾਠ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਹੈ,
असल विच इस बाणी दी जदो शुरुआत हुंदी है ते इस दे आरंभ विच जो सरलेख है ओ है सलोक वारा ते वधीक जेड़े गुरमुख सहज पाठ करदे आ उन्हां नूं बड़ी जल्दी इस गल दी समझ पै जाएगी। पर मैं फिर भी बेनती करांगा आप जी तवज्जो दिओ, जे नहीं भी पाठ करदे ते सानू घट्टो घट थोड़ी बहुत जानकारी जिन्ना कु सुनीए जिन्ना कु पढ़िए ओदी होनी चाहीदी है। कल मैं अर्ज कीती सी सारी बाणी जिहड़ी है ओह काव्य रूप है, कविता दा रूप ही है ना, छंदाबंदी है। असी जिहड़े राग ने ओह असी 31 रागां दा जिक्र कर रहे हां, उपरागां तों बिना, उपराग भी ने आप जी सारे चंगी तरह जानते हो। उस तों इलावा जिहड़ी साढ़े चुगिरदे का लोक संगीत कह लो, गुरु ग्रंथ साहब ने भरपूर सतगुरां ने ओदी भी भरपूर वरतू की। मैं एक बेनती करांगा बर्तन वो अपने आप च मुकम्मल ही हुंदा है, ये बर्तन वाले की बिरती ते निर्भर करदा उन्हें बर्तन की वरतों किवें करनी है। एक भांडा वो है जिस विच हकीम दवाई घोल के किसी मरदे हुए नूं जिंदगी दे सकदा है, जिस विच अमृत पाया जा सकदा है, ते एक भांडा होवे जिहदे विच शराब ते जहर भी पाया जा सकदा है। भांडे दा कसूर ने यह वरतों किवें करनी है ये इंसान दे हथ च है। मैं आप नूं बेनती करांगा राग सुरा एक बर्तन है, इस भांडे विच किसे ने जहर परोस देना है ते किसे ने इन्हां सुरां दे भांडे विच अमृत बाणी नूं परोस देना। फिर अर्ज है उंज गुरु ग्रंथ साहिब ने नर्त कीती संगीत ते बहुत जोर दिता, नाल ये भी बख्शिश कीती कि मेरे कन्नां च ओ सुर ओ आवाज जिन्हों अज सिख तकरीबन जिहड़ा जूत है उन्हां गाणियां नूं ही सिक्खी दा मॉडल समझी बैठा है। पर नहीं प्यारिओ, बदकिस्मती हुंदी है कौम दी, मेरे मोहन सरबनी ए ना सुनाए, उथे संगीत दा ना दा जिक्र है, मेरे मोहन सरबनी ए ना सुनाए, साकत गीत नाद धुन गावत, साकत गीत नाद धुन गावत, मेरे याद रखियो गीत नाद धुन गावत चारे संगीत नाल संबंधित शब्द ने, मेरे मोहन मेरे सोहने परमात्मा सरबनी ए ना सुनाए, साकत गीत नाद धुन गावत बोलत बोल अजाए, साकतां दे गीत साकतां दीआं तरजां साकतां दे अलाप जिन्हां सुरां दे विच केवल औरत दे जिस्म दा ही प्रदर्शनी कीती जाए। कवल चित्रां च नहीं, लोग शब्दां विच भी प्रदर्शनी करदे औरत, शब्द भी अपने आप विच चित्र हुंदे आ। जो मैं बोलांगा साखी याद रखियो आप जी दियां अक्खां सामने उह तस्वीर बनी जांदी है, कोई आम गल करियो भी वह नक्शा बन लग पैंदा। मेरे मोहन सरबनी ए ना सुनाए, साकत गीत नाद धुन गावत बोलत बोल अजाए। पर सतगुरां ने कृपा कीती, मैं ज्यादा डिटेल च नहीं, जदों राग जयजावंती समाप्त होया गुरु तेग बहादुर साहब जी का इकला सतगुरां ने यह वचन उच्चारण किया है बाणी च जयजावंती है। उस तो इलावा उस तो अगे फिर श्लोक सहस्कृति है, उस तो अगे असी पढ़ने गाथा है, फिर सतगुरां जी ने कृपा की फोने चौ बोले भगत कबीर साहब के श्लोक बाबा फरीद साहब के श्लोक, फिर सवैये मुख वाक ने, मुख वाक ते सवैये महले पहले के दोनों च बड़ा फर्क है। जदों महले पहले के होंगे ने तां मतलब वह भट्ट साहबान जी के वचन आ गए, मुख वाक सवैये का अर्थ है कि यह गुरु अर्जुन देव जी के उच्चारण किए हुए। मैं एक बार बेनती की इस गल मैं रिपीट कर लगा, जे सज्जन मैं फिर रिपीट कर जो पाठ कर दिया उन्होंने बहुत ही चंगा लगेगा। देखो सतगुरां ने अष्टपदियां शंत चौपदे दो पदे, हालांकि छंदाबंदी की मात्रा देखो दोहरे भी ने कुंडलीए भी ने, गुरु ग्रंथ साहब के चौपे भी है छंदाबंदी, जपजी साहब चौपी है, पर गुरु साहब जी ने कृपा की साढ़े ते, उन्होंने गुरु नानक साहब जी के उच्चारण किया मुख वाक सवैये नहीं केवल गुरु अर्जुन देव ने,
क्योंकि इतिहास कहिंदा जदों हजूर रचना करा रहे पाटां दा जिक्र पिछों तो शुरू हो जाता आउण दा, पर जदों भट्टां ने गुरु जोत की सिफत करनी है जिहड़ी अजकल दे कई सज्जणां नूं नहीं पौंदी। मैनूं खुद फोन करके बड़े बड़े पढ़े लिखे ने कहा जी तुसीं की गल्लां कर रहे, रिजल्ट की निकल गए। मैं सिर्फ इन्नी कहा कि सवैये पढ़न लग्या एक गल जेहन च रखियो, गुरु ग्रंथ साहिब विच गुरु नानक नूं परमेश्वर दी प्रतख दे मन्या, जोत रूप हर आप गुरु नानक कहायो। हुण जदों भट्टां ने सिफत करनी है उन्होंने इन्नी उच्ची सिफत करनी, उन्हें पांच तत्तां नूं नहीं मनना, उन्होंने रचैता जान के तू सतगुर चौं जुगी आप आपे परमेश्वर, इथों तक शब्द वरते प्रतख दे पार ब्रह्म स्वामी आदि रूप पोखण भरमन प्रतख दे, क्योंकि भट्ट गुर परमेश्वर की सिफत कर लगे आ। गुरु अर्जन देव जी ने अपने सवैये पहला दर्ज करके इस गल नूं प्रोड़ता कर दिती, भाई शक ना करो इन्हां दी विचारधारा ते, जन नानक भगत दर तुल ब्रह्म संसार एक चीज क्या बखाना है, हां के बल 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 सब बलखान। इहदे अर्थ बड़े सौखे, गुरु नानक साहिब परमात्मा दे दर ते प्रामाणिक भगत है, ब्रह्म संसार है, मेरी एक जबान गुरु नानक साहिब दी सिफत की कर सकदी है। ते सतगुरां ने मेहर कर दित्ती, फिर बेनती करा उस तों बाद जिहड़ी बाणी आई वह है सलोक वारा ते वधीक। इहदे अर्थ जो विद्वान सज्जना ने कीते बड़े सौखे अर्थ ने, क्योंकि मैं चंगा लगा जो मैं आ रहा सी शायद दरवाजे के उत्ते पंजाबी वर्णमाला लिखी है थले गुरमुखी, वैसे लिखना चाहिए गुरमुखी, पंजाबी भाषा है ते गुरमुखी लिपि है, पंजाबी शाहमुखी च भी लिखी जाती है, यूपी वाले पंजाबी देवनागरी च लिखी जाते हैं, इतने तुम आप हमने जो स्क्रीन चलती है पंजाबी रोमन भी लिखी मिल जाती है। उस तरह ना जिहड़ी गुरमुखी है एक हर गुरुद्वारे दे विच चाहिदा, बिल्कुल इस तरह जी। मैं क्योंकि मेरा विशा नहीं, मैं सब नूं हर थां कहना कि गुरमुखी दे 35 अक्खर लिखो, पंजाबी लिखण लग्या जो 43 हो गए ने, गुरु ग्रंथ साहिब केवल 35 अक्खरां विच, सस्से पर बिंदी नहीं, छच्छे पर खखे पर बिंदी नहीं, क्योंकि शब्द सारे फारसी चो आ रहे हैं। खैर रहो विचार, मैं बेनती करांगा कि गुरु साहिब जी ने उस वक्त जिहड़े शब्द सन अज भी पंजाबी तो वखरे वरते जाते सन, अज भी पंजाबी पढ़न लग्या भाई सर कोई भी असीं भी अनाउंस करने आ साध संगत जी इन्ने बजे आसा दीवार का कीर्तन होगा, पर उदो दी शब्द नहीं सी वरता, श्री राग की वार, गौड़ी की वार, बसंत की वार, रामकली की वार, सोरठ की वार, उदो दी दी थां ते लफ्ज़ जिहड़ा ज्यादा की वरत्या जांदा सी। हुण इत्थे ते है तो नहीं, सलोक वारा ते वधीक, जे अज दी पंजाबी च अर्थ के दा अर्थ अते भी हो जांदा है, हांजी अते ते सलोक वारा ते वधीक। वैसे सलोक दे लफ्ज़ी अर्थ ने सिबत उस्तत लफ्ज़ी अर्थ है, इत्थे सतगुरां ने कृपा कीती भाई सिखो गुरु ग्रंथ साहिब दा पाठ करन वालेओ, ए सलोक ओह ने जिहड़े वारां विच हजूर ने दर्ज नहीं कीते, जिहड़े वारां एडिट कर लग्या संपादन कर लग्या जिहड़े सलोक वध गए ने ओह सतगुरां ने सलोक पिछे रख दिंदे आ। इस विच गुरु नानक साहिब दे सलोक, गुरु अमरदास जी दे सलोक, गुरु रामदास जी दे सलोक, धन गुरु अर्जुन देव दे सलोक, मैं तां इत्थों तक आंगा जे सरलेख देखो ते नौवें पातशाह दे सलोक भी वारां ते वधीक थले हुंदे आ, जिहनूं आपां भोग दे सलोक आम तौर ते सज्जन वरते। इहदा मतलब इह सी वधीक दा अर्थ वधे होए, इहदा अर्थ हो गया जिहड़ियां 22 वारां ने उहनां विच्चों 20 वारां ने जिन्हां दीआं पौड़ियां नाल गुरदेव ने सलोक दर्ज कीते आ। फिर अर्जुन सुणियो कि 20 वारां नाल सलोक ने, 2 वारां नाल कोई सलोक नहीं पौड़ियां, बसंत की वार महल पंजवा 3 पौड़ियां, रामकली की वार राय बलवंड तथा सत्तै डूम आखी, मैं कदे नहीं भी क्या
बाकी भगतां दे नहीं लिखिया, सिर्फ लिखिया बाणी भगत रविदास जीओ की, बाणी भगत कबीर जीओ की। मन च मेरे चाहे थे डूम क्यों लिख दिता, जात पात की गल असीं मानदे नहीं, पर ये क्यों? पर मैं इस क्यों नूं गुरु ते शक नाल नहीं वेखदा। मैं कहना सतगुरु शंका उठिया है कि किसी भी बाणीकार दे अपने आप जिक्र कर दे कि भगत साहिब महाराज कहने कह रविदास चमार जात जुलाहा मर मत का तीर छिपे कह जन्म काहे हुआया। पर सतगुरु डूम क्यों लिखिया? क्योंकि राम कली की वार दी जड़ी शब्दावली है, शैली है, वो डूम अक्सर वरदे। फिर बिनती है, ये आखी है राम कली की वार राय बलवान तथा सत्य डूम आखी हो रो गंग वहाई है दुनियाई आंख है के क्यों देखो ठिन क्यों किन्ने शब्द वरते। पर मैं बेनती करांगा जी ये दो वारा ने जिन्हां दा शलोक ने, बाकी वारा पौड़ियां हुंदियां ने आप सब नूं पता है, उन्हां दे शलोक दर्ज कीते। एक थोड़ी जी होर जिहड़ी जैतसरी की वार है आदपूरन मदपूरन, यह है जैतसरी महला पंजवां वार शलोकां नाल। इस तरह है ना जी, पहले शलोक लिखे दूजे शलोक ते शलोक एडिंग नहीं दिता। कई सज्जन कहते मध च नहीं, मैं एक तुम बेनती करा जेडे स्वरूप दे इनू नैगेटिव ना जाए, जेडे स्वरूप दे असी पाठ कर रहे हैं ये मशीनी छापा है, इहदे नाल तुलना ना करो। मैं सैन उजे घर विच गुरु ग्रंथ साहिब दे दर्शन किए जी, बिलकुल मध दे विच अद्धे अंग उधर अद्धे पत्रे उत्थे, बिलकुल मध दे विच उत्तों शुरू होया जैत सरी की वार। हथ लिखे स्वरूप है मेरा ख्याल 1800 दे नेड़े दा किते ओ शलोक जिहड़ा सूप है उत्थे जिहड़ा है जैत सरी की वार उत्थे शलोक सिर्फ एक दे शलोकां नाल। फिर शलोक महला पंजवां ने लिखे शलोक आद पूर्ण मद पूर्ण, यह सीधा स्पष्ट हो गया भी यह पंजवें सतगुरां दे ने ते उत्थे जिहड़ियां बोलियां वरतियां ने। पहला शलोक सहस्कृती है, दूजा शलोक लहिंदी पंजाबी है, तीसरा शलोक माझी पंजाबी है। सारी तुम वेखो भी दियां भी पौड़ियां ते शलोक जिवें बसंत स्वर्ग लोक है जितते पृथ्वी नव खंडना बिसरंत अकार गोपाल है नानक ते प्राणी उद्यान भरमण है, यह लहिंदी सहस्कृती है। अगे फिर है कोतक कोड़ तमासियां चेतना आप सुनाओ नानक कोड़ी नरक बराबरे औजल सोई उजल सोई थां, यह लहिंदी पंजाबी जिहड़े पाकिस्तान च बोलदे आ जी। जो अगे पढ़ते हो पौड़ी मां भ्यान उद्यान नगर कर मानिया झूर समागरी फेक सच कर जानिया माझी आ गई। मैं आप नूं बेनती करांगा कि उकतायो ना, मैनूं पता सी जिहड़े बाणी पढ़दे हो तां उहना रस जिहनूं बाणी दी नॉलेज ने उहदे लई थोड़ी जी मुश्किल हो सकदी है। साखी बड़ी सौखी होंदी जे कथा करनी क्योंकि उहदे विच अपने कोल बहुत कुछ बंदा सुना जांदा, नहीं फिर भी आपां यतन करिए गुरमुखो शब्द विच डुब्बण दा। इह सतगुरां ने बख्शिश कीती, ये जिहड़े शलोक बचे सन इत्थे लिख दिते। इहदा सरलेख है शलोक महला पंजवां, ये पंजवें सतगुरु गुरु अर्जुन देव जी का शलोक उच्चारण किए हुए। एक ओवंकार सतगुरु प्रसाद, उंज जदो आप जी एक ओंकार दे बाणी च ज्यादा सी जिहड़े दर्शन करने तकरीबन जिन्हें को वेख्यो एक नूं ओंकार दे नाल जोड़िया नहीं जोड़िया ना जी। अजकल जिहड़ा भी लिखदा वो एक नूं ओंकार नाल जोड़ दिंदा, सानूं किसे नहीं हक दिता कि गुरु साहिब जी दे बनाए हुए इन्हां चिन्हां नूं आपां चेंज करिए। जो असीं देखने हां एक ओंकार अगे है सतगुर प्रसाद, पप्पे दे पैर च राधा है पूरा राधा ने लफ्जी अर्थ हो गया, अर्थ ए ने पार ब्रह्म परमेश्वर एक है। मैं एक बारे की कथा कर दिया क्योंकि तकरीबन जो मंजी साहब भी करो ये दूजे तीजे दिन ये मंगल आता है, ये जरा मंगल है मंगल भी तीन तरह का होंगे। एक ओंकार ये सतगुरा ने एक लिखा है अगे ओंकार, हालांकि एक शब्द गुरु ग्रंथ साहिब च मैं बेनती की तीन स्वरूपा च मिलता है ईड़ी सियारी कक्का मुक्ता
ईड़ी सियारी कक्के औंकड़, ईड़ी सियारी कक्के सियारी, इत्थे सतगुरां ने ईड़ी सियारी कक्का पा के एक नहीं लिखिया। गुरमुखो ओंकार अखरां च भी आया है, राम कली दखनी ओंकार, क्योंकि दखनी का संबंध राग नाल है। ओंकार उथे ऊड़ा खुला पा के, ऐड़ा पा के, टिप्पी पा के, कक्के कन्ना रारा, एक ओंकार नूं इत्थे सतगुरां ने ऊड़ा खुला पा के कक्का कन्ना रारा नहीं पाया। एक इहदा एक कारण है, क्योंकि जिहड़ा ओम लफ्ज है इहदे अर्थ कई वारी दास ने कीते, इहनूं तीन धुनियां च वंडिया जांदा है, ऐड़ा ऊड़ा ते मम्मा ओम। फिर इन्नी शातर गिनती वरती, ओम दे सैकड़े अर्थ पढ़े दास ने, सैकड़े अर्थ, तीन ताप, तीन काल, तीन लोक, तीन देवते, ब्रह्मा विष्णु महेश। गुरु साहब जी ने कृपा की, क्योंकि लफज जेड़े ने, शब्द जेड़े ने, वह उचारण एक रख के गुरु ग्रंथ साहब च अर्थ बदला देंगे ने। उचारण एक रहिंदा है पर अर्थ एक नहीं हुंदा। मैं एक बार कहा सी घर शब्द है, उचारण तो एक ही है ना, पर उचारण एक होने के बावजूद अर्थ बदल जाते हैं। रोज आप सोहला साहब च पढ़ो, छे घर छे गुर, इत्थे घर लफज दे अर्थ छे शास्त्र महाराज दे, जयकर करते कीर्त होए उत्थे अर्थ बदल गया, निज घर महल पाओ सुख सहज। इस करके गुरु जी ने अंक दा हिंसे दा एक पहला पा दिता। आप पढ़े लिखे सज्जन बैठे हो, मैथ कभी अपने अर्थ नहीं बदला, अंक जिहड़ा अपने अर्थ नहीं बदलता। इत्थे गुरु जी ने एक ओंकार, इहदा अर्थ है सिर्फ एक है, उस एक वर्गा होर कोई नहीं। ये तीन हिस्सों च एक ओंकार, जिहड़ा उपर लकीर खिंची है ना, लकीर मैं शब्द वरतांगा पर है ते कार ना, एक कार संस्कृत का पछेत्र है, जिवें नृतकार झनतकार, इहदा मतलब हुंदा है जिहड़ा निरंतर चल रहा है। इत्थे एक ओंकार का अर्थ चिन्ह है कि वह पार ब्रह्म परमेश्वर निरंतर हर थां ते एक रस है। केवल अकाले च नहीं प्यारियो, यह तो सन्मान योग चिन्ह दे दिता, पर इस चिन्ह तो भी तो अलावा एक ओंकार है ना। मेरी बेनती, एक ओंकार सतगुर प्रसाद, सतगुर का अर्थ सच्चा गुरु, ते प्रसाद का लफ्ज ही अर्थ जी कृपा, सच्चे गुरु की कृपा न मिलता। हुण पहली बेनती सुनियो, रते सही, मैं तो थोड़ा जिहा इत्थे रोक गया भी सानू सौखा हो जाएगा जी इहदे अर्थ करने। रते सही, सही दा अर्थ ओ बहुवचन, ओह ही रते हुए ने, ओह ही रब विच रंगे हुए ने। कौन जी? जे जजे नूं ला नहीं लगी, सियारी लगी है, जे ने रते सही, जे मुख ना मोड़न मोड़न, ओह ही रते हुए ने, ओह ही परमात्मा विच रंगे हुए ने, जेड़े सच्ची मुची सुरत करके रब तो कदी भी बेमुख नहीं होंदे। फिर बेनती, आप कहना फलाना बंदा बड़ा बन गया है, वह प्यारे चेहरे के रंगत देख के कई बार थोड़े चेर की एकाग्रता नाल भी चेहरा लाली भा मार दिए, जो दुखा का भा टुटदा है तो वे वे रंगे हुए भी थिड़क जाते हैं। इतने गुरु जी ने कहा रत्ते सही, वो ही रत्ते हुए ने, जे मुख ना मुड़न, जेड़े साईं वालों अपना मूंह नहीं मोड़ते। तो महाराज कहने पर पता है रत्ते कौन ने? गल्लां नूं जिन्नी जिन्हां ने संयाता नियां बोलना है जी, जजा नहीं बोलना। वैगुरु मैं कोई संथिया नहीं करा रहा, मेरी फिर भी बेनती है, रत्ते सही जे मुख ना मुड़न, जिन्नी संयाता, संयाता का अर्थ हो गया जिन्हां ने संयान लिया, जिन्हां की पहचान हो गई। क्योंकि कई बार बंदा देख लेंदा है पर संजाणदा नहीं। यह बेनती सुनो, देखना ते संजाणना बहुत फर्क है। कई बार आप किसी मिलने फतेह बुलाने ते नाम कहने भी तुसी पछाणिया मैं कौन हाँ, अगला बंदा कह भी वजूद सामने दिस रहा, दस्तार दिसदी है, दाढ़ा दिसदा है, मैनू संजाणिया जे मैं कौन हाँ। याद रखियो, संजाणना ते वेखण च बड़ा फर्क है। फिर जदों कहिंदा जी मैं संजाण नहीं सकिया, फिर दसदा फलानी जगह फलाने थां फलाने वक्त, फिर कहिंदा हाँ हाँ मैनू याद आ गया। प्यारियो, रब नूं गल्लां करनियां ते रब नूं संजाणना दोनों च फर्क है।
बड़ा डूंगा शब्द वरत्या जिनी संयाता साई ए अर्थ होंगे तो करा गे आप पहले माखरी अर्थ किते ने जिनी संयाता साई इन यह ना समझो मैं दुख बदल लगा क्योंकि अखरी अर्था तो बाद जिनी संयाता साई जिन्ना ने साई का अर्थ परमात्मा वाहगुरु शव जी ने कहा खसम कहा ठाकुर कहा नायक कहा जिन्ना ने पार ब्रह्म परमेश्वर नू संयान लिया है पछाण लिया है रत्ते सही ओ ही रत्ते हुए ने जिन्ना सियाणिया जिन्हें आई तिकरा सियाणी कोई नहीं रत्ता कि रत्ते सही जिनी संयाता साई रत्ते सही ओ ही रत्ते ने ते जेड़े रत्ते ने ते महाराज कहने ओ ही रत्ते होंगे ने जे मुख ना मुड़न जेड़े अपने रब जी वालों कदी मुंह नहीं मोड़ते जिन्ना साई नू संजाता है ओ ही रत्ते हुए। पहला मैं अखरी अर्थ कर रही जी बस अगे है झाड़ झाड़ पवन दे कच्चे बिरखी झड़दर था आप समझ गए दो नहीं झड़दर एक झड़दर अर्थ होंगे बूंदाबांदी होनी कहने अज झड़ बड़ा लगा एक साडे पिंडा शब्द वरते सन झाड़ ਐਤਕੀ ਖਾਦ ਤਾਂ ਬੜੀ ਪਾਈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਝਾੜ ਵੇਖਿਆ ਝਾੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਇੱਥੇ ਝੜ ਦਾ ਅਰਥ ਟੁੱਟਣਾ ਫਿਰ ਬਿਰਤੀ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪੱਤ ਝੜ ਇਹ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਪੱਤੇ ਝੜਨ ਦੀ ਰੁੱਤ ਆ ਗਈ ਮਨ ਕਹਿੰਦੇ ਝੜ ਝੜ ਪਵਦੇ ਉਹ ਝੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਝੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਕੌਣ ਕੱਚੇ ਬਿਰਗੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬਿਰੀ ਦਰ ਤੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਆ ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਸਭ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਿਤਨੇਮ ਵੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਬਾਣੀ ਵੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੇਦ ਵੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬੰਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਝੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਕਦੀ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਝੜ ਝੜ ਪਾਉਂਦੇ ਕੱਚੇ ਬਿਰਖੀ ਅੱਗੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਕਾਰ ਨਾ ਆਈ ਕਈਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀਤਾ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਕਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਮੁਆਫਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਦਾਤ ਫਿੱਟ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਕਰਨ ਦੀ ਜਾਂਚ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹ ਬੰਦੇ ਝੜ ਪੈਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਰੱਤੇ ਹੋਇਆ ਸਿਰ ਧਰ ਦੀ ਬਾਜੀ ਲਾ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਦੋਂ ਮਹਿਬੂਬ ਵੱਲੋਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਨੇ ਜੇ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਪਲੀਜ਼ ਜੇ ਦੋ ਤੁਕਾਂ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਦੋ ਤੁਕਾਂ ਆ ਚਾਰ ਤੁਕਾਂ ਨੇ ਦੋ ਸ਼ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਦੇ ਯਾਦ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਜੇ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਕਦੀ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਈ ਨੂੰ ਸਿਝਾਣ ਲਿਆ ਕੱਚੇ ਬੰਦੇ ਝੜ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਰ ਗੁਰੂ ਕੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਪੱਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਰ ਕਦੀ ਝੜਦੇ ਨਹੀਂ ਥੋੜਾ ਜਾਓ ਅੱਜ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਥਾ ਦੀ ਘਰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਆਇਆ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਨੇ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਭਜੈ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅਖੀਰਲਾ ਸ਼ਬਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਉਹੀ ਕਥਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਹਾਂ ਭਜੈ ਬੇਨਤੀ ਫਿਰ ਸੁਣਿਓ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸਾਹਿਬ ਦਰ ਤੇ ਮਾਲਕ ਇਹ ਅਸਲ ਚ ਮੈਂ ਬਾਣੀ ਨਹੀਂ ਬਦਲਾਂਗਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੰਕਟ ਆਵੇ ਬਾਣੀ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੰਕਟ ਆਵੇ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਜੇ ਮਾਲਕ ਜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੁੱਖ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਸੇਵਕ ਭਜੈ ਸੇਵਕ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਰੱਬ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਓ ਕਾਹਦਾ ਸੇਵਕ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਸੁਣ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਭਜੈ ਜੇ ਸਰਦਾਲੂ ਇਹ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਉਹ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਗਈ ਜੀ ਗੁਰੂ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਰੱਤਾ ਹੋਇਆ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮਾਲਕ ਵੱਲੋਂ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪਹਾੜ ਟੁੱਟਿਆ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਸਾਈ ਵੱਲੋਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਭੱਜੈ ਚਿਰੰਕਾਰ ਨਾ ਜੀਵੈ ਮੰਨ ਲਓ ਤੂੰ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਵੈਸੇ ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਐਵੇਂ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਓਗੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਵੋਟ ਪਵਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਚੁਣੋ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਜਾਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਫਿਰ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਭੱਜੈ ਚਿਰੰਕਾਲ ਨਾ ਜੀਵੈ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਜੀ ਲੈਗਾ ਮੌਤ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣਾ ਦੋ ਕੁੱਲ
लजे इस लोक विच भी कलंक लग्या ते परलोक विच भी कलंक लग्या। अगे कह लगे तेरी भगत ना छोड़ू रत्ते सेजे मुख ना बड़ा, तेरी भगत ना छोड़ू पावे लोग हसे चरण कमल मेरे हीर है बसें। उत्थे बिंदी लगी बसें, कहिंदे वाहिगुरु जा सारी दुनिया मेरा विरोध करे सच एवे परमात्मा मैं निंदिया वेख के तेनू छड के नहीं जा। मैं एक गल कहना हूं, एक गुरमुख रूह ने सानू कहा सी, मैं वो शब्द पल्ले बन के रखे जवदी बाबा जी ने कहा जबान ना बदलियो वाहिगुरु ईमान ना बदलियो। एक दिन लोगों दियां जबाना बदल जाणगियां, जेडे लोग ईमान बदल जाते हैं ना याद रखियो उन्हां दी जबाना कदी बंद नहीं होंदियां। ईमान ना बदलो, दृढ़ता चाहिए। महाराज ने कहा हुण रत्ते किहड़े ने, वो रत्ते संसार च नहीं, उन्हूं बाणी च कहा वो पक्के ने दिलों मुहब्बत जिन सही सच्चा ये है रत्ते हुए दिलों मुहब्बत जिन सही सच्चा जिन मन होर मुखोर से कांडे कच्चा रत्ते इश्क खुदाए। मैं अर्थ नहीं कर रहा, जेडे खुदा दे इश्क विच रत्ते ने रंग दीदार के, वो प्यारे खुदा दे रंग च रत्ते ने। कल मैं थोड़ा जा जिक्र किया भाई साहब का, मैं चलो साखी भी लै लेना, ये वैसे मेरी मजबूरी होंगी है, मेरी फिर भी इच्छा है। मैं तुम्हें हाथ जोड़ के बेनती करांगा गुरमुखो गुरबाणी च डुबो, एदू वड्डा सुख कोई नहीं जी। गुरु अंगद साहब जी ने एक बार पूछा सी सिखा ने कि महाराज जदों दुखां नूं वासना अंदरों घेर लै दुख आ जाए फिर की करिए, क्योंकि मन का टिकना छोटी जी गल नहीं। इत्थे असीं बैठे पता नहीं साडा मन कित्थे कित्थे घूम करके आ गया 2 घंटिआं च। महाराज जदों किसे वेले वासना अभ्यासी नूं भी तंग करे, बाणी पढ़दिआं तंग करे, नगरू तंग करे, फिर गुरु साहब एक गल कहिंदे आ जदों जंगल नूं अग लगदी मिरग कित्थे जांदा है। अक्सर मैं कहिंदा कहिण लगे महाराज जंगल नूं अग लगे ते मिरग दौड़ के पाणी दे दरिया च वड़ जांदा है। कहिंदे जदों दुखां दी अग लगे ते भज के बाणी विच वड़ जाया करो, ये सड़न नहीं देंदी, ये बख्शिश है बाणी दी। गुरु साहब बख्शिश कर रहे कि मैं कल अर्थ की भाई साहब भाई मनी सिंह का भावें ये अंतरीव अर्थ ने कि रत्ते सही जे मुख ना मुड़न, क्योंकि बड़े बड़े बंदे वेख्या जी जिहड़े सच्ची मुची तर्क सुन के दुख सुन के वो बंदे छड गए, नेतनेम छड के चले गए। कहदा मित्रता हुई, भाई साहब कहिंदे आ तू दृढ़ता लैनी है ते चोर तो लो, जिहदी हर थाने च फोटो लगी चोरी करनी फिर भी नहीं हटदा। नशई पॉजिटिव लै रहे हैं, जिवें नशई बंदा सब कुछ करदा विक जांदा नशा फिर नहीं छड्दा। नामदेव जी दे तू तां कहिंदे जैसे बिखै हेत पर नारी ऐसी नामे प्रीत मरारी, जिवें वेशवां दे बूहे ते जाण वाला बंदा अपने परिवार विच कुल विच बदनामी होण दे बावजूद वो पाप तो हटदा नहीं, मना जे कुकर्म करन वाले नहीं छड्दे पए तू रब दा नाम क्यों छड्डना पिया। चार बंदे माड़ा कहणगे। देखो भाई साहब दा कल जिक्र मैं कीता, थोड़ी जी मैं होर अर्ज कर लां। कल मैं कहा सी 90 साल के करीब भाई साहब जी के गए, 77 साल उन्होंने गुरु घर की सेवा की, 13 साल की उम्र चाहे 77 साल छोड़े नहीं। गुरु हर राय साहब तो लैके गुरु गोबिंद सिंह जी के ज्योति जोत समाउण तो बाद तक 1734 तक। तो मैं अकाली कवित कहा बड़ी काली च गुरमुखो जे उन्हां महापुरखां दे जीवन नूं पढ़ना होवे, मैं अज रिपीट फिर कर देना, ओ कबीर चेते रखियो सेवा सी करंत ते रहंत गुरां पास सदा। मैं रिपीट कर लगा अज कल वाली गल, सेवा सी करंत ते रहंत गुरां पास सदा, लिख लिख पोथियां लिख लिख बाणी करे पोथियां तैयार है। ये सुनी जायो पहला गल लखारी कह दिता, नोट तुसीं कर लेंगे, सेवा सी करंत ते रहंत गुरा पास सदा, लिख लिख बाणी करे पोथियां तियारे, पढ़दा पढ़ांदा ते जतांदा नहीं आप ताई। आप पढ़ाई करदे आ फिर विद्यार्थियों नूं गुरमुखी पढ़ांदे आ, संथिया दिंदे आ। ते गुरमुखो मैं तुहानूं बेनती करांगा जिहड़ा शब्द आपां नूं चेते वे ना जिथे बहो, तुसीं अन मत वाले जदों प्रचारक मिलदे आ साडा वाह पैंदा, वो जिन्ना मर्जी व्याह होवे गमी होवे खुशी होवे
ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਚਾਰ ਸਰੀਰ ਵੇਖਦੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਤੇ ਸਾਡੀ ਬਦਕਿਸਮਤ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚ ਵੀ ਸਿਆਸਤ ਕੋਟ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਦੀ ਜਾਏ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਣਾ, ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਿਰਤਕ ਸੁਰਤ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਚ ਲਈ ਫਿਰਦੇ। ਫਿਰ ਅਰਸੋ ਬਾਣੀ ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਚੇਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸੁਣਾ ਦਿਓ, ਗੁਰਮੁਖੋ ਸੱਤ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਸੱਤ ਇਮਾਰਤਾਂ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਮੰਦਰ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੂੰ ਦਾਨ ਕਰ ਦਿਓ। ਜੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਠ ਕਰਾ ਦਿਓਗੇ ਸੱਤ ਇਮਾਰਤਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਫਲ ਮਿਲਦਾ। ਜੈਸੇ ਸਾਤ ਮੰਦਰ ਕੰਚਨ ਕੇ ਉਸਾਰ ਦੀ ਨੇ ਐਸਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਿੱਖੋ ਸ਼ਬਦ ਸਿਖਾਏਗਾ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਉਹ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੇਵਾ ਸੀ ਕਰੰਤ ਤੇ ਰਹੰਤ ਗੁਰਾ ਪਾਸ ਸਦਾ ਲਿਖ ਲਿਖ ਬਾਣੀ ਕਰੇ ਪੋਤੀਆਂ ਤਿਆਰੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਤੇ ਜਤਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਤਾਈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵਿਦਵਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਬਸ ਪਵਾੜੇ ਪਾਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ, ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿਤਾਏ ਨੀ ਮੈਂ ਵਿਦਵਾਨ ਹਾਂ। ਪੜ੍ਹਦਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਤੇ ਜਿਤਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਤਾਈ, ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਨ ਉੱਚੀ ਇਹ ਦਿਲ ਤਾਂ ਹੈ, ਉਹ ਦਿਲੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਿਮਰਤਾ ਚ ਰੱਖ ਦੇ। ਅੱਗਾ ਜੀ ਹੱਠੀ ਤਪੀ ਪੂਰਾ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ, ਹੱਠ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰਮਤ ਚ ਹੱਠ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਗੁਰਮਤ ਚ ਵਾਕਿਆ ਪੁੱਠੇ ਪੱਠੇ ਲਟਕਣ ਵਾਲਾ ਹੱਠ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਹੱਠ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਮਨ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਛੱਡ ਪਰਾ ਯਾਰ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬਾਣੀ ਪਾ ਲਈ ਬਾਕੀ ਕਾਰਜ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਹੱਠ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਘੰਟਾ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹੱਠੀ ਤਪੀ, ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ, ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਬਣ ਛਕਿਆ ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਈ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਟ ਕੀਤਾ ਹੱਠੀ ਉੱਥੇ। ਹੱਠੀ ਤਪੀ ਪੂਰਾ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਦਾ ਪੁਤਲਾ ਸੀ, ਕਮਾਲ ਸੀ ਰੱਤਿਆ ਹੋਏ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਦਾ ਪੁਤਲਾ ਸੀ। ਸਾਖੀਆਂ ਸਿਦਕ ਦੀਆਂ ਕਰਦਾ ਤਿਆਰ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਧ ਭਾਸ਼ਾ ਜਾਣਦੇ ਨਾ ਪੁਰਾਣੀ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਤਿੰਨ ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹਿਓ, ਇੱਕ ਗਿਆਨ ਰਤਨਾਵਲੀ, ਇੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਭਗਤ ਮਾਲਾ ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਜਨਮ ਸਾਖੀ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ। ਕਈ ਸੱਜਣ ਭਾਈ ਸੂਰਤ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੁਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਚ ਡਿਟੇਲ ਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਿਆਰਵੀਂ ਵਾਰ ਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਛੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਕਰਨੀ ਕਮਾਣੀ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖ ਹੋਏ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕੀਤੀ, ਹੋਣ ਹੈ ਕੌਣ ਸਨ, ਕਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਆਏ। ਉੱਥੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਖੀਆਂ ਸਿਰਤ ਦੀਆਂ ਕਰਦਾ ਤਿਆਰ ਏ। ਫਿਰ ਬਿਰਤੀ ਸੇਵਾ ਸੀ ਕਰੰਤ ਤੇ ਰਹੰਤ ਗੁਰਾ ਪਾਸ ਦਾ ਲਿਖ ਲਿਖ ਬਾਣੀ ਕਰੇ ਪੋਥੀਆਂ ਤਿਆਰੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਤੇ ਜਿਤਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਤਾਈ। ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਇਹ ਦਿਲ ਧਾਰ ਗਏ, ਹੱਠੀ ਤਪੀ ਪੂਰਾ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਦਾ ਪੁਤਲਾ ਸੀ, ਸਾਖੀਆਂ ਸਿਦਕ ਦੀਆਂ ਕਰਦਾ ਤਿਆਰੇ ਸੇਵਾ ਹਰੀ। ਇਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਬੀਤ ਗਏ ਬਰਖ ਕਈ, ਜੁੱਧ ਦੇ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ। ਕੱਲ ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਅਰਥ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਵੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਉਸ ਵਕਤ ਪਿਆਰਿਓ ਇੰਨਾ ਘਾਣ ਸਾਡਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਪੁੱਛੋ ਕੁਝ ਨਾ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਸਿੱਖ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੋੜ ਮੇਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਦੋ, ਇੱਕ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਖਿਮਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਭੋਗ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 'ਚ ਪਿਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਕੌੜੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਇਹ ਇਹ ਭੁੱਲਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵੇਲੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿਸਟਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਗੁਣ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤਬਾਹੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੋਈ ਸੀ। ਖੈਰ ਰਹੋ ਵਿਚਾਰ, ਅੱਜ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਰਾਜਸੀ ਸਤਾ ਨੂੰ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਖਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਸਮਝੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਤ ਦਾ ਝੂਠ ਹੈ। ਜੇ ਗੁਰੂ ਚੇਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਰਾਜ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸੜ ਜਾ, ਮੈਂ ਰਾਜ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੌਮੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰੀ ਜਾਏ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਇਕੱਠ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ, 10,000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪੈਸੇ ਭਰਨੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ। ਫਿਰ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ। ਮੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀ, ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ। 90 ਸਾਲ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ, ਦੁੱਧ ਵਰਗਾ ਚਿੱਟਾ ਦਾੜਾ,
ते सच्ची मुची दगदा करदा चेहरा उन्हां दे नेत्रां ने गुरु हर राय साहिब दे दर्शन कीते ते चरण परसे ने। उन्होंने गुरु हर कृष्ण साहब की रखी सेवा की है। गुरु तेग बहादुर साहब के चरणों तो दूर नहीं गए। गुरु गोबिंद सिंह जी ने इन्ना भरोसा जताया अपने महल भी दिल्ली उन्होंने नाल तोरे हरिमंदर साहब की मर्यादा स्थापित कर ले। भाई साहब भाई मनी सिंह जी ने भेजिया जिथे हरिमंदर साहब के सामने पंदई खालसा तत् खालसा एक दूजे मारन से तुलिया। भाई मनी सिंह ने एको गल कही क्योंकि अज के आधुनिक विद्वान नहीं मान रहे कि दो परचियां पाईया सन। एक ते लिखा सी फतेह दर्शन, एक ते सी वाहगुरु जी की फतेह। जिदी परची डुब जाएगी उस प्रबंध छड़ दे, जिदी तर जाएगी कहने तत् खालसे की परती जिहड़ी उत्ते आ गई सी। ये जो सानू इसी पुरातन च मिलता है उन्होंने लाहौर लै गए। प्यारियो विद्वान बहुत सन ना, उन्हें दो ही गल्लां कहियां, अज भी खिमा कर दिओ ही नहीं, साढ़े दीन च आओ नहीं तो मौत है, जां दीन च जां मौत च। उन्होंने एक शब्द कहा, मौत मैनू स्वीकार है। मैं कल भी आपनू कहा सी, गोली मारनी, डोब देना, फांसी ला देनी, फंदा पा देना, जहर दे देना, मरदा बंदा फिर भी पर इन्ना दुख नहीं पाता जिन्ना बंद बंद कट के पाया जाता। उन्हें कहा भी जे नहीं तेरा बंद बंद कट्टा, याद रखियो रत्ते सही जे मुख ना मुड़ा। आप शब्द विच भी हाँ बंद बंद कट्टिया जाने। भाई साहब के बस्तर उतारे गए सन जी बिल्कुल, शीस दस्तार लाहौर निखास निखास चौंक है जी। असी गए सन दर्शन नहीं कर सके, शायद हुण कह रहे सन कि उतों का प्रबंध पर नहीं इन्ना मिलिया सानू, उत्थे दर्शन नहीं कर सके, बंद बंद कट्टन लगे। उत्थे गल कही गई, तुसी विद्वान हो, तजर्बेकार हो, तुसी इस्लाम कबूल कर लो, की लैना सिखी तो नहीं। प्यारियो मैं अज भी बैठे कमरे च कह रहा सा, रहतनामे पढ़ियो। रहतनामे च लिखे ने शब्द ने से सिदकी सिख आने वाले समय च घट हो, रौले वाले की गिनती बहुत ज्यादा हो गई। मैं पंजाबी च बोल रहा, सची मुची अज सच हो रहा, रौले दे बहुत हो गए। भाई साहब कहते ने शरीर बचा लो, सिखी छा छा दे। उन्होंने उत्तर दिता, शरीर कादे लिए बचाने, इस करके जान लई, जान जीना कादे लिए है, संसार लई। कह लगे जान जहान लई नहीं बचानी, मैं अपनी जान ईमान लई दा के ला देंगा, जहान लई नहीं ईमान लई। उन्हें कहा बजुर्ग हैं ये चार दिन जी। भाई साहब ने कहा रतन सिंह पंगू कहते दे ही किसकी बापरी, जे सिखी साबित हुए, दे ही किसकी बापरी जे सिखी साबित हुए, दे ही तो आवन जान कह सिखी मिले कब हुए। सिखी रब की कृपा तो बिना नहीं मिलती। मैं फिर बेनती करांगा साध संगत जी, ये खुशकिस्मत असी सानू गुरु नानक साहब वर्गा मुरशद मिलिया। मेरी खत जोड़ के बेनती जे अमृतारी होइए, रैत नूं धारण करिए, रैत बंदिश नहीं। याद रखो जे बंदिश मन्नो ते बंदिश तो बिना जीवन भी नहीं हुंदा। तुहाडे च डॉक्टर साहब बैठे होणगे, जे ब्लड प्रैशर बंदिश विच ना होवे, वध जाए घट जाए बंदा मर जांदा है ना, जे शुगर वध जाए घट जाए मर जांदा है ना, जे हार्ट बीट अपनी मर्यादा नूं छड्ड के, आ जिहड़ी हार्ट दी साडी दिल दी धड़कन है, ये कहनी जी मैं अपनी मन मर्जी करांगी, बंदा जमीन ते डिग पैंदा है। मर्यादा सानू रब तक ले जांदी है। ते ओ गल्लां गुरु सानू तजर्बे दादा जिहड़ा सानू नहीं पता। उन्हां कहा दे किसकी बापरी जे सिखी साबत होए, दे तो आवन जान है सिखी मिले कब कोई। इत्थे मैं चार बंद ने जी प्रिंसीपल गंगा सिंह दे, कई वार मैं सुणांदा। ओह कहिंदे ने भी भाई साहब बैठे ने ते चेहरा उस तरह दगदा करदा जी, अंदर नाम है सची गुरमुखो,
आज खुशी मिलती है ना जी, घर धी पुत्र का जन्म का थोड़ा चिर खुशी मिलती है, पर उस खुशी के बीज में एक दुख लुकया जो बच्चे के वड्डिया होंगे सू चंबड़ता है। जे कि वो खुशी मिल जाए जिहड़ी मौत वेले भी खत्म ना हो। अविनाशी खेम चाहे जे नानक सदा सिमरना है। भाई साहब का चेहरा वेख के जलाद कहता है तुसी मुस्करा रहे हो, तुहानू पता है भी अचनचित गला नहीं वड्डना, तुहाडा तुहाडा बंद बंद कटिया जाना है। भाई साहब कहिंदे तू शुरू कर, मैं भी ये इंतजार कर रहा। वो कहिंदा दर्द बड़ी होवेगी, कहन लगा दर्द नू असीं इस तरह पी जांगे जिवें प्याले भर भर के पी गए। पंजाबी दीआं सतरां ने जी, भाई साहब कहिंदे अंग अंग ते मेरे तू कातिल खंजर जदों चलाएगा, अंग अंग ते मेरे तू कातिल खंजर जदों चलाएगा, कट कट के बंद मेरे तू धरती जदों वगाएगा, दर्द प्याले भर भर के असीं जान वांग पी जावांगे, सुन कातिल आपा रल मिल दोवें अजब तमाशा लावांगे। शब्द बड़े सौखे, सुन कातिल आपा रल मिल दोवें अजब तमाशा लावांगे। उन्हें कहा भी खत होगी बंद बंद कटिया जाना, तुसी प्याले कह रहे हो, इनू रस कह रहे हो। अगो भाई साहब मुस्कुरा के कहन लगे मैं आप नहीं, सोल सुराई खंजर प्याला जिसने आग सुनाया है, बेग कसाइया दा सहना जिन्ने सद इश्क दा लाया है, उस मुर्शद दे चेले आए साबत कर दिखलावांगे, सुन कातल आपा रल मिल दोवें अजब तमाशा लावांगे। कहन लगे मैं नहीं जरा शब्द सूल सराई खंजर प्याला। अगली गल वो कहता हाथ दोगी तनु ये खून भी सुकून दे गया निकलना टुकड़े टुकड़े होना। भाई साहब ने अगे शब्द कह तू भी मैनू दस खां, जे बंद बंद कटाना बड़ा मुश्किल है ते कट्टण वास्ते भी तो पत्थर दिल चाहिए है, जब तू कटेगा किन्ना खून किवें तू वड्डेगा, इंसान का तन वड्डना है तू, तेनू की मिलेगा वड्डन का। उन्हें कहा तेनू वड्डन तो बाद बजुर्गा तेरे मास दे टुकड़े टोकरे च पैणगे, मैनू टोकरी आटा मिल जाएगा बच्चों की रोटी पकाने वास्ते। भाई साहब कहिंदे नहीं फिर नहीं गल करनी, तू मेरे टुकड़े करके टोकरे च पाएगा, मेरा अंदर वाला गुरु गोबिंद सिंह दे चरणा च पहुंचा होगा। तू आखे टुकड़े का नौकर मालक हुक्म मनाना वा। भाई साहब कह रहे कातिल जलाद नूं, तू आखे टुकड़े का नौकर मालक हुक्म मनाना वा, मैं जीवन का मंग दिसदा तिस नूं प्या ध्याना वा, वो तेरी तलब रुपये तू वड्डना, तेनू रुपये मिलने तेरी तलब रुपये, आपां जीवन पदवी पावांगे, सुन कातिल रल मिल आपां दोवें अजब तमाशा लावांगे। मैं आप नूं बेनती करा ये केड़ी बख्श सी ओए, ये कोई ये कहानियां नहीं आ जिहड़ियां अजकल बनांदे लोकी, ये हकीकत है। वह थां है जिथे बंद बंद कटिया गया, सच है वी गुरमुख जिहड़े रत्ते हुए ने वह सारी दुनिया। मैं इको बेनती करना कि गुरु अगे ही अरदास करो, दिन चंगे मंदे जिहड़े मर्जी आ जाण तेरी रजा है, पर वह माड़ा दिन ना लियाई जिदन तेरा नितनेम ते सेवा छुट जाए। बस ये कृपा करी शरीर स्वस्थ खीण समय, शरीर बीमार होवे भावें तंदुरुस्त होवे, सिमरंत नानक राम दबुद्ध माधव है तेनू भुलिए ना। इनू यूं कर लो कि रत्ते सही जे मुख ना मुड़न जिनी संजाता साईं, जे सुख दे ता तुझे आराधी दुख भी तुझे ध्यानी, जे भुख दे ता इतकी राजा दुख विच सौखे रहना जी, दुख भी सुख मनाई, तन मन काट काट सर अर्पी विच अग्नि आप जलाई। महाराज कहने मेरे मालक तू कृपा करी, जिहड़े रत्ते हुए नूं कदी मूंह नहीं मोड़दे हुंदे, वह साईं वल तुरदे आ। इसे नूं भाई साहब जी ने लिखिया कि सीने खिच जिन्हां ने खाधी वह अर कर आराम नहीं बहिंदे, न्यू वाले नैणा की नींदर वह दिने रात पै वेंदे, इको लगन लटक लगी जे जांदी है तोर अनंत उन्हां दी, वसनों उरे मुकाम ना कोई सो चाल पै नित रहिंदे। फिर बेनती है जी रत्ते सही जे मुख ना मुड़ाई, जिहड़े रत्ते हुए ने कदी मूंह नहीं मोड़दे, नितनेम नहीं छड्दे, बाणी नहीं छड्दे,
महाराज कहते जिन्हें समझाता साई जिन्होंने साई नूं पहचान लिया झड़ झड़ पाउंदे कच्चे बिरही जिहड़े कच्चे सच्ची जी कच्चिया बंदियां दा की भरोसा जी कच्ची। मैं तो एक दिन कहा भावे भाई साहब ने कहा ना सोहनी मई वाल नै तरती राती रोज तरती सी ना पक्के ते रोज तर गई जिदन निकम्मा कच्चा आ गया उन्हें सोहनी नूं डोब के रख दिता कच्ची चीज डोब जाती है। महाराज जी ने कहा कच्चे ने जिन्हों का प्यार अधे टुट गया। मैं एक उदाहरण आप जी मैं थोड़े पांच सत्त मिनट लेने ने प्लीज टेक के बैठे मैं पता तो दो दो ढाई ढाई घंटे तो वध हो गया समा तीन घंटे हो गया तुम बैठे देखो ये किवें कच्चियां दी गल बई क्योंकि अंदर जो गुरु नूं मुहब्बत ना ना होवे जी बार मुखी प्रभाव थोड़ा बहुत पै जांदा गल्लां दा ये रब मेहर करे अंदर दी प्रीत बख्शे। प्रोफेसर साहब सिंह गल कहते होंगे सन कि स्टील के गिलास में बर्फ पाओ ठंडा पानी पाओ वो बार भी तुपके आ जाते हैं पानी के पर यह मतलब यह नहीं कि मैटर जरा नरम हो गया है उस तरह रहा अखा चो पानी कई बार आता है गुरमुखो पर अंदर उस तरह वाशना च पीड़ा रहा है। एक उदाहरण दी डॉक्टर नेकी साहब ने मैं एक बार अर्ज की कच्चा किवें पक्के किवें एक हुंदा है शुतुरमुर्ग आप सारे जानदे शुतुरमुर्ग उहदे तुसीं देखदे हो लत्तां बड़ियां लंबियां ने ते खंभ बड़े वड्डे आ पर कदी किसे नूं उड़दा देखिआ नहीं उड़दा ना उह चीते तों ज्यादा भजदा है। शुतुरमुर्ग दे खंभ ने पर उसनूं बदकिस्मती रब ने उड़ारी नहीं दित्ती भजदा ही पए जमीन ते कुकड़ी दे खंभ ने भद्दी जी उड़ारी मारदी उच्ची नहीं उड़ सकदी जितने के कुकड़ियां अमुर्गी कह लो थोड़ा जा बनेरे तो लोग साड़ते सन न्याणे थले डिग पैंदियां सन पर बाज उकाब नूं देखे उड़ारी किवें मारदे आ। तीन तरह के लोग मिलते हैं जी एक तो वह ने जिहड़े शुद्ध शुतुरमुर्ग की तरह ने रब ने खंभ दिते ने पर उड़ारी नहीं दिती उन्होंने आत्मा दिता है मन दिता है ज्ञान इंद्रिय दिते ने कर्म इंद्रिय दिते ने प्राण दिते ने प्रेम दिता है इन्ना कुछ होने के बावजूद भी कभी आत्मक उड़ारी नहीं मारी। एक वह ने जिहड़ा थोड़ा जा सुनते जा पढ़ते इमोशनल हो जाते नहीं जी अज तो बाद छड़ दिता शुरू हो गया क्षमा कर दो जो संगत का पानी नहीं मिलता कुकड़ी की तरह दो दिन उदारी भद्दी जी मार के फिर वाशना भी डिग पे जे पक्के ने ना वह बाज की तरह उकाब की तरह ने उन्होंने कोई रोक नहीं सकता। महाराज कहते जे रत्ते हुए ने वह कभी मूँह नहीं मोड़ते जिन्हें साईं संजान लिया वो जे कच्चे ने वह झड़ जाते ने क्योंकि उन्होंने रब के प्रेम की खेड फेटी नहीं बैठी। फिर बेनती सुनियो कि मैं थोड़ा जा रिपीट कर लगा पक्के ने जेडे हुण गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने चलो इस करके नहीं बोशन कर ली आप सारे जानते हो कि तुसी दसो दुनिया विच असी जो दुनियादार हाँ मैं भी हाँ असी दो चीज़ा कर रहे हैं ना साढ़े बच्चे सैट हो जाए घर फ्री हो जाए ये ना भी घर फ्री हो जाए पोते पोतियाँ सब कुछ सैट हो जाए प्यारे जी का सब कुछ सैट होगा वो मत्थे कि लादा प्यार पांच किले ने प्रसादी खाथी चोर करता है जान मारन वाला खालसा कोल है पर सब कुछ छड़ के सब कुछ त्याग के ते कला त्याग के नहीं अखां सामने पुत्रां दे टुकड़े हुंदे देखे सचमुच टुकड़े हुए उन्होंने ते फिर ओही गुरु गोबिंद सिंह माछीवाड़े दे जंगल जाते ने किते तुसी दसो अफसोस है रत्ते हुए कभी मूँह नहीं मोड़ते होंगे भावे मुसीबत दी पहाड़ भी डिग पे इतों तक कि सर्दी में टिंड खोल के पानी पीना भाई मान सिंह वर्गे नूं कहना तुरिया नहीं जाता वह गुरु साहब नूं मोढ़िया ते चौके दोबारा खूह को लेके आंदा है ते जदों जंड दे थले बर्फीली हवा
तन छूंदी है। महाराज कहने मित्र प्यारे नूं हाल मुरीदां दा रहना, तुद बिन रोग रजाइयां दा उड़न, नाग निवासां दे रहना, सूल सुराही खंजर प्याला, बेग कसाइयां दा सहना, वो यार ने दासां नूं हां है रत्ते सही जे मुख ना मड़ान, यार ने दासां नूं सत्थर चंगा पट खेड़ियां दा रहना। इनू जफरनामे च कहो ने ना साजो ना बाजो ना फौजो ना फौजो, ना साजो ना बाजो ना फौजो ना फर्श। अज मेरे को अनंतपुर साहब वाला कोई किला नहीं, कोई साजो समान नहीं, साजो दर साजो समान, बाजो साडे कोल बाज भी नहीं, मेरे को अज मेरी फौज भी नहीं, जेडे थां ते मैं बैठता सा उस सिंघासन ते चौर भी नहीं, ना साजो ना बाजो ना फौजो ना फर्श। खुदावंद बख्शंद है ऐशो अर्श, मैं खुदा तो कुर्बान जाना, जेड़ा मैनू इस जमीन ते बिठा के भी अर्शी सुख दिंदा, वो अर्शी सुख रूहानियत दा। जेड़े जुड़े ने मुंह नहीं मोड़दे, बस यही अरदास करिए, महाराज कहिंदे रत्ते सही जे मुख ना मुड़न, जिनी संजाता साई चढ़ चढ़ पाउंदे कच्चे बिरही, बिरही दरते प्रेमी कच्चे प्रेमी। महाराज कहिंदे जिन्ना कारण आए उन्हां नूं प्रेम फेटी नहीं बैठा। महाराज कहने अगे धनी भी होना, अर्थ कर देना मैं आप जे जिते जिते कथा नाल जे चली चलोगे ते आनंद होर बनेगा। धनी इत्थे धनी दा अर्थ वैसे धन दा मालक भी हुंदा, इहदा अर्थ है खसम, खसम दा अर्थ है परमात्मा वाहिगुरु। विहूणा खाली, हां जी धनी विहूणा इहदा मतलब हो गया परमात्मा वाहिगुरु दे नाम तो बिना पाठ पटंबर रेशमी कपड़े कीमती सूट। महाराज कहने पाही शब्द है, पाही पाहे भी होंदा है, पाही मीन्स अग, सेती सेती दा अर्थ नाल, जाले जाले दा अर्थ साड़ दिते। तनी भी होना पाठ पटंबर पाही सेती जाले, मेरी मंजिल हार शिंगार नहीं, परमात्मा तेरे नाम तो बिना रेशमी कपड़े भावे लखा का सूट हो, मैं कपड़े आगे साड़ के सड़ दिते ने, जे तू ही नहीं घर आना तो मैं कपड़िया अग लानी। सीधे पंजाबी च मर्द कर रहे, धनी विखाउणा पाठ पटंबर पाही सेती जाले। वाहिगुरु जी धूड़ी, धूड़ी विच अगे है लुडंदड़ी। ये गल याद रखियो, मैं फिर कर परा बेनती करांगा, इनू डड्डा पढ़ना है, राड़ा नहीं पढ़ना, लुड़ंदड़ी नहीं, धूड़ी विच लुडंदड़ी, डड्डा लुडंदड़ी, लुडंदड़ी दा एक हुंदा लुड्डी बाणी, ये लुडंदड़ी दा अर्थ लेटना। मैं की करना इन्हां शिंगारां नूं खारां नूं, जे मालका तू ही नहीं घर आया मैं कपड़े पा के की करना, शिंगार तां तेरे वास्ते है ना। तनी विखाउणा पाठ पटंबर पाही सेती जाले, धूड़ी विच लुडंदड़ी सोहा, सोहा दर ते शोभनिया, तू घर होवे मैं मिट्टी नाल भरी होवां, तू घर होवे मेरे जिस्म मैं मिट्टी च लेटा, नानक तै सह नाले। गुरु अर्जुन देव कहिंदे तै दर ते तुसी, सह दा अर्थ है खसम शह नाले, जे तू वाहिगुरु नाल है ते धूड़ी विच लेटदिआं धूड़ी भी चंगी लगदी है, जे तेरा नाम चेते नहीं मैं फूकने ने कपड़े मैं साड़ दिते। ये बार मुखी अर्थ ने कि धनी भी होना पाठ पटंबर। थोड़ी जी गल ध्यान में सुनो, आप लड़ी जारी रखांगे। देखो बीबिया भैणा बैठिया ने, मैं अज दे कंसैप्ट नहीं कहांगा, अज ये अर्थ बदल चुके हैं। सुहागण का शिंगार दुनिया लई है कि पति लई है? किहदे लई है जी? पति लई है ना। उंज मैं ता क्या मैं गुस्सा ना करियो, क्योंकि अज सुहाग तो बिना भी शिंगार बड़ा है। उंज गुरबाणी ने क्या कुआर कन्या जैसे करत शिंगारा, क्यों क्यों रलिया मन है बिन बता बाज बता। कहने कुआरी बच्ची, मैं फिर कह लू गुस्से च ना जाओ, ये उस वेले का कल्चर है, अज का कल्चर नहीं, जिन जरा रुड़ चुका है। कुआरी कन्या शिंगार का दिली करती, साईं तो बिना खसम तो बाज,
ਕਾਹਦਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ਿਕਾਰ? ਸੱਚ ਇਹਦੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਹਾਗਣ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਪਤੀ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਭਾਵ ਅਰਥ ਨੇ ਮੈਂ ਧਰਮ ਦੇ ਚਿੰਨ ਪਾਇਆ, ਮੈਂ ਧਰਮ ਦੇ ਕਰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕਾਹਦੇ ਵੀ ਕੀਤੇ? ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੰਜ ਕਕਾਰ ਪਾਰ, ਪਰ ਜੇ ਕਕਾਰ ਪਾ ਕੇ ਵੀ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਕਕਾਰ ਕੇ ਸੰਤ ਨੇ? ਬੜਾ ਔਖਾ। ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਬਿਨ ਕਿਆ ਟਿੱਕਾ ਕਿਆ ਤਗ, ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿ। ਨਾਮ ਨਹੀਂ, ਟਿੱਕਾ ਵੀ ਲਾਇਆ, ਧਾਗਾ ਵੀ ਪਾਇਆ, ਜਨੇਊ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਟਿੱਕੇ ਦੀ ਤੇ ਧਾਗੇ ਦੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਇਹ ਵੀ ਕਕਾਰ ਤਾਂ ਸ਼ੋਭਦੇ ਜੇ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਜੋਤ ਬਲਦੀ। ਪੂਰਨ ਜੋਤ ਜਗ੍ਹਾ ਘੱਟ ਮੈਂ। ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਮੈਂ ਫੂਕ ਦਿੱਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚ ਤੂੰ ਭੁੱਲਣਾ। ਸਖੀ ਕਾਜਲ ਹਾਰ ਤੰਬੋਰ ਸਭ ਸਾਂਝਿਆ, ਸਭ ਕੁਝ ਲਿਆ ਨੀ ਭੈਣੇ? ਮੈਂ ਸੁਰਮਾ ਲਿਆਂਦਾ, ਮੈਂ ਤੰਬੋਰ ਲਿਆਂਦਾ, ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲਿਆਂਦੇ। ਸੁਣਿਓ, ਸਖੀ ਕਾਜਲ ਹਾਰ ਤੰਬੋਰ ਸਭ ਕੀ ਸਾਜਿਆ, ਸੋਲਹ ਕੀ ਇਹ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੇ ਅੰਜਨ ਪਾਜਿਆ। ਸੋਲਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੀਤੇ, ਆਪ ਪੀ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਸੁਰਮਾ ਪਾਇਆ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਇਹ ਕਲੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਕਵਿਤਾ ਨਹੀਂ ਕਲੀ। ਸਖੀ ਭੈਣੇ, ਸਖੀ ਕਾਜਲ ਖਾਰ ਤੰਬੋਲ ਸਭੈ ਕੀ ਸਾਜਿਆ, ਸੋਲਹ ਕੀ ਇਹ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੇ ਅੰਜਨ ਪਾਜਿਆ। ਜੇ ਘਰ ਆਵੇ ਕੰਤ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਪਾਈਐ, ਹਰ ਹਾਂ ਕੰਤੈ ਬਾਜ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਸਭ ਬਿਰਥਾ ਜਾਈਏ। ਧਨੀ ਵਿਖੋਣਾ ਪਾਟ ਪਟੰਬਰ ਭਾਈ ਸਿੱਧੀ ਜਾਂਦੇ। ਹੁਣ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸੁਣਿਓ, ਆਹ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਵੱਡੀ ਕਾਰ ਮਿਲ ਗਈ, ਵੱਡੀ ਕੋਠੀ ਮਿਲ ਗਈ, ਉਹ ਪਿਆਰਿਓ ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੀ ਕਲਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੁਰੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਥਾ ਚ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਵੀ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਨਾ ਮਨਾ, ਸਭ ਕੁਝ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਫੂਕ ਨਿਕਲੀ ਇਸ ਘਰ ਚ, ਇੱਕ ਰਾਤ ਨੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਖਣਾ। ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਬਾਹਰ ਛੱਡੋ ਇਹਨੂੰ, ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਲਾ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ ਫਰਿੱਜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੱਚ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੋਇਨਾ ਰੂਪਾ ਰੰਗੁਲਾ ਮੋਤੀ ਤੇ ਮਾਨਕ ਜੀਓ। ਮੈਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਭ ਕੁਛ, ਸੋਨਾ ਦਿੱਤਾ, ਚਾਂਦੀ ਦਿੱਤਾ, ਮੋਤੀ ਦਿੱਤੇ, ਸੋਇਨਾ ਰੂਪਾ ਰੰਗੁਲਾ ਮੋਤੀ ਤੇ ਮਾਨਕ ਜੀਓ, ਸੇ ਵਸਤੂ ਸ਼ਹਿ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਮੈਂ ਤਿਲ ਸਿਉ ਲਾਇਆ ਚਿਤ ਜੀਓ। ਧਨੀ ਵੀ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਜੇ ਨਾਮ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਸਿਉ ਲਾਇਆ ਚਿੱਤ ਜੀਉ, ਮੰਦਰ ਮਿੱਟੀ ਸੰਗ ਦੇ ਪੱਥਰ ਕੀਤੇ ਰਾਸ ਜੀਉ, ਹੁਣ ਇੰਨੀ ਟੋਲੀ ਭੋਲੀਅਸ ਤੇ ਸਕੰਤ ਨਾ ਬੈਠੀ ਪਾਸ ਜੀਉ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਬਾਤ ਕਹਿ ਗਏ ਕਿ ਧਨੀ ਵੀ ਹੋਣਾ ਪਾਟ ਪਟੰਬਰ ਭਾਹੀ ਸੇਤੀ ਜਾ ਲੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਫੂਕ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਰੇਸ਼ਮੀ ਕੱਪੜੇ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚੇਤੇ ਲਿਖੇ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਪੱਕੀ ਗੱਲ, ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਕੇ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਦਿਓ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸੇਵਾ ਦਾ ਚਾਅ ਤੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਉਮਾ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹੀ ਸਤਸੰਗਤ ਹੈ। ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋ ਜਾਓ ਸਤਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇੰਨੀਆਂ ਕੋ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ। ਮੈਂ ਇਸੇ ਵਿਚਾਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਅਸੀਂ 22 ਸਲੋਕ ਨੇ ਜੀ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵੀ 9 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਆ, ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ। ਤੇ ਜੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਆਇਓ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ, ਆਪਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬੋਲਦਿਆਂ ਬਹੁਤ ਭੁੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਬਖਸ਼ ਦੇਣਾ। ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਨਾਮ ਜਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ